गाइस आज हम आपको दिखाते हैं कि चीकू आज अपनी सारी हदें पार कर गया। गुड़ के चक्कर में इतना फेवरेट हो गया कि आप देख सकते हैं कि चीकू यहाँ से दिख रहा है हम लोगों को। तो गाइस ये देखिए, हम आपको आज जादू दिखाते हैं। चीकू ये डब्बे के अंदर से निकले। क्या कर रहे हो चीकू? निकलो बाहर, निकलो। अरे कैसे बैठे हो तुम गुड़ के ऊपर? आओ, आ जाओ, आ जाओ मेरा बच्चा। ऐसे नहीं बैठते ना डब्बा के अंदर। ओ कैसे बैठो बताए मम्मी को। हाँ निकलो, निकलो, आ जाओ। हाँ मेरा बच्चा ऐसे बैठते हैं, बताओ डब्बा के अंदर बैठते हैं। जाओ जाओ।